देखो इतने दिनों बाद जब मैं घर पे वापस आता हूँ तो क्या देखता हूँ भाई, ये मेरे घर का नौकर ऐसे क्यों पड़ा है। और भाई मेरी चार चार लग्जरी गाड़ियाँ कहाँ गई। अरे लक्ष्य मालिक, एक कालिया नाम का गुंडा आया था, उसने सभी गाड़ियों को चोरी कर लिया और मेरे को मार दिया। और उसने आपको भी बहुत कुछ बोला, बाकी आपके पास दुआ होगी तो मुझे याद रखना। बस मर गया। अब ये कालिया नाम का गुंडा नहीं बचेगा, इसने बहुत जुल्म ढाली है, उसने मेरे नौकर को मार दिया। अब मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। और जरा थोड़ा थोड़ा खुद को भी देख लो, टुकुर टुकुर देख रहे हो लेकिन अभी तक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर दिया करो यार, क्यों शर्मा रहे हो। और थोड़ी देर में मैं उसके घर पे पहुंच जाता हूं और भाई ये देखो, ये रही मेरी सारी की सारी गाड़ियां, लेकिन गुंडा तो कहीं दिख नहीं रहा है। इसलिए मैं अपनी गाड़ी को जैसे अपने घर पे ले जाने लगता हूं। और भाई ये क्या, अरे आप लोग क्या, अरे नहीं, अरे छोड़ो यार, अरे अरे गॉड, इन लोगों ने तो हड्डियां तोड़ दी, मुझे नहीं चाहिए गाड़ी।